सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप, आशा करता हूँ कि सब ठीक होंगे। आज की वीडियो जा रही है हमारी बाइक की सर्विस के ऊपर। तो बाइक को बोलते हैं कि 3000 या 2500 के अंदर ही करा लेना चाहिए सर्विस पर। तो आज जा रहे हैं हम टाइम निकाल के सर्विस कराने। पहले अपनी बाइक की सर्विस कराते हैं, उसके बाद हम कुछ इसमें मॉडिफिकेशन कराएंगे। आज सर्विस कराते हैं, उसके कुछ टाइम बाद फिर हम मॉडिफिकेशन कराएंगे, क्योंकि बहुत टाइम हो गया। बोलते हैं कि बाइक के अगर मतलब न्यू बाइक थी, इसलिए मैं उसको मॉडिफाई नहीं करा रहा था। लेकिन अब ये बाइक को 2 साल कंप्लीट होने को आया है और मेरा मन है कि कुछ तो छेड़छाड़ बनती है, तो थोड़ी सी छेड़छाड़ करनी पड़ेगी गाइस, क्योंकि यार मुझे पसंद है। और इसमें एक एग्जॉस्ट लगाएंगे और आज की मैं वीडियो डालूँगा। अगर कोई अच्छा एग्जॉस्ट NS के ऊपर रिकमेंड करना चाहेगा तो प्लीज़ यार कमेंट में बताना कि कौन सा एग्जॉस्ट अच्छा लगेगा NS पे, तो मैं देखूंगा और उस हिसाब से अगर साउंड वगैरह